देख चिंटू, ये कस्टम हारना नहीं चाहिए, इज्जत का सवाल है, बिल्कुल ध्यान से सीरियस होके खेलियो सब। ओके राउडी भाई, टेंशन मत ले। यार मर मत ना चिंटू, आराम से बॉडी शॉटी। अबे हट हट साले, चिंटू इतना नूब की तरह खेल रहा, तू हारा ना बहुत गाली सुनेगा। अरे बुलाया ही क्यों इस नुबड़े को? राउडी भाई ये मत भूलो, कस्टम मैंने ही बनाया है और 5 कस्टम है मेरे पास। अरे ओपी, क्या गेम प्ले, क्या हेडशॉट लग रहा है, क्या मूवमेंट है। वाह क्या खेल रहा है चिंटू ओपी। अबे चिंटू है, मूवमेंट नहीं दिख रहा तुझे? चिंटू स्टार बोल, चिंटू स्टार। चिंटू द राइट स्टार, क्या गेम प्ले है? अरे क्या यार आप लोग भी ना। ओ माय गॉड, क्या खेल रहा है चिंटू। ज्ञान सुजन फेल, अज्जू भाई फेल, लोकेश नहीं राइट स्टार फेल। चिंटू तू बोले तो राइट स्टार का पीसी चुरा के ला दूं तुझे, तू बोले तो व्हाइट 4 से तेरा घर का